हाँ जी, कितने आ गए हो? सो हेलो गाइस, कैसे आप सब? होपफुली अच्छे होंगे। वेलकम टू अ न्यू ब्लॉग। तो हम आ चुके हैं राजपुर रोड वाले चौक पे। तो हम अभी गए थे परेड ग्राउंड वाले पे, तो हम आ गए राजपुर रोड वाले पे। तो हम चलते हैं अंदर। यहाँ पे हम बहुत लेट हो गए आने में, तो यहाँ पे शांति हो रही, शांति। चलो फिर चलो। चलते हैं अंदर। और अच्छी लग रहा है ना? यहाँ की जा रही है। सेंटर लग रही ना। हाँ, सेंटा क्लॉस। मैंने नहीं किया। हम बैठे कुछ प्रे करते हैं यहाँ पे। जाते हैं और जगह तो भाई हाँ जी, यहाँ तो लाइट्स क्लोज हो गई। साइड पूरा बलून वाला सिस्टम। चलो दिखाओ फिर, दिखा दो ना। हाथ से छोड़ोगे तो सीधा उड़ जाएंगे। अच्छा, तो बलून अपने घर से ले लेना, गैस तुम्हारे घर में होती है उससे। वो सींग कौन सींग लगा के खड़ा है? कार्तिक फिर से जा रहा अंदर, कह रहा मन नहीं लग रहा, मैं अंदर होकर यहाँ पे फोटो खींच रहे, कुछ है क्या? अच्छा, यहाँ तो हमने देख लिया। क्या? गिर गई थी मैं। ये होली का कौन कम से कम यहाँ तो आज की छोड़। सब पढ़े जाएंगे हैं। सो मेन राजपुर रोड पे है ये चर्च, पेंटालून्स के सामने।
कहाँ पे है मैक? पेंटालून्स के सामने। बिल्कुल मेन राजपुर रोड पेंटालून्स के सामने सबसे पुराना चर्च। चले।